हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। सर्दी का मौसम आते ही सभी को खांसी जुकाम लगना शुरू हो जाता है और पूरी सर्दियां ये बना रहता है। सर्दी जुकाम में बाहर की दवाइयों के बजाय घरेलू इलाज ज्यादा असरदार होते हैं और सबसे अच्छी बात है कि इनके साइड इफेक्ट्स नहीं होते। ऐसी बहुत सारी चीजें हमारे किचन में अवेलेबल हैं जो कि सर्दी जुकाम को दूर करने में बहुत असरदार होती हैं। आज ऐसी एक रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसके इंग्रेडिएंट आपके किचन में इजीली अवेलेबल होते हैं। इसको बनाना भी बेहद आसान है। आज ऐसी एक रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसके इंग्रेडिएंट आपके किचन में इजीली अवेलेबल होंगे और इसको आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिए जिससे मेरी आगे की वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलता रहे। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक पैन लेना है। अब उसमें हम 1 चम्मच गाय का घी डालेंगे। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको गाय का घी ही लेना है क्योंकि गाय का घी नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में जो धूल, धुआं और प्रदूषण यानी कि पॉल्यूशन से होने वाली जो एलर्जी है उसको कम करता है और इसके साथ ही गले, नाक और छाती में मौजूद इन्फेक्शन को भी कम करता है। गाय का घी खाने से इम्यूनिटी बढ़ती है और बीमारियों से लड़ने की जो हमारी ताकत है वो भी बढ़ जाती है। अब घी को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे और इसमें डालेंगे 6 से 7 लहसुन की कलियां। लहसुन को छील करके उसको हल्का सा कूट करके आप इसमें डाल दीजिए। लहसुन का इस्तेमाल सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा असरदार होता है। ये एंटीबैक्टीरियल होता है और गले में सूजन, इन्फेक्शन, दर्द और खराश को बहुत ही जल्दी दूर करता है। अब हमने लहसुन की कलियों को इस घी में अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि ये लाल हो जाए। अब लहसुन के बाद अगली जो चीज़ हम इसमें डालेंगे वो है 8 से 10 काली मिर्च के दाने। काली मिर्च को भी आपने हल्का सा कूट करके इसमें डाल देना है। लहसुन की तरह ही काली मिर्च भी एंटीबैक्टीरियल होती है और गले के सारे इन्फेक्शंस को तुरंत दूर करती है। काली मिर्च के सेवन से पुरानी खांसी में आपको तुरंत आराम आ जाता है। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से इस घी में हम भून लेंगे और लहसुन का रंग बदलने तक हम इसको भूनेंगे। 2-3 मिनट तक भूनने के बाद ये इस तरह से ब्राउन हो जाएगा। अब काली मिर्च और लहसुन को देसी घी में से निकाल लेंगे। इस तरह से मैंने काली मिर्च और लहसुन को निकाल लिया है। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच शहद। शहद में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं। इसके साथ साथ खासकर ये सूखी खांसी को ठीक करने में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होती है। इसके साथ साथ ये सूखी खांसी को ठीक करने में काफ़ी मदद करती है। ये गले को तर करती है और आपके गले की सारी ड्राइनेस और खराश को बहुत ही जल्दी खत्म कर देती है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चुटकी के बराबर सेंधा नमक। सेंधा नमक डालने से गले के इन्फेक्शंस दूर हो जाते हैं। गले की खराश और गले में होने वाले जख्मों को ये बहुत ही जल्दी भरता है। यहाँ पर एक बात मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि छोटे बच्चों को आप गाय के देसी घी में थोड़ा सा सेंधा नमक डाल करके भी उनकी छाती पर मसाज कर सकते हैं जिससे उनकी छाती में कफ नहीं जमता। तो ये बहुत ही ज़्यादा असरदार है। आप छोटे बच्चों पर ये आराम से कर सकते हैं। रात को सोने से पहले देसी घी में थोड़ा सा सेंधा नमक डाल करके और हल्का गुनगुना करके उनकी छाती पर मसाज करिए और उनकी छाती को ढक करके रख दीजिए। सुबह तक आप देखेंगे कि उनको खांसी जुकाम में काफ़ी आराम मिल जाएगा। इस तरह से इन सभी चीज़ों को मिक्स करके ये नुस्खा तैयार हो जाता है। इसको आपने दिन में 2 बार लेना है। इसको खाने के बाद आपको 1-2 घंटे तक पानी नहीं पीना है। 1-2 दिन के अंदर ही आपकी खांसी और जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और छाती में जमा कफ में भी आपको आराम मिलेगा। इसके साथ साथ ये गीली और सूखी दोनों तरह की खांसी के लिए काफ़ी इफेक्टिव है। इसके साथ साथ ये गीली और सूखी दोनों ही तरह की खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो फ्रेंड्स, ये रेमेडी बहुत ही सिंपल है और आप इसको बहुत ही आराम से बना सकते हैं और सबसे अच्छी बात है कि इसकी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहती है सर्दी खांसी से लड़ने के लिए। 1-2 दिनों के इस्तेमाल में ही आपको सर्दी खांसी और जुकाम में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।